गुड मॉर्निंग दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम आपको 4440 एम्पलीफायर रिपेयरिंग करके दिखाएंगे। ये देखिए, ये हमारा डबल आईसी का एम्पलीफायर है 6 वॉल्यूम का। तो चलिए इसे चेक करते हैं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए इसे एसी सप्लाई देते हैं और बॉक्स का भी कनेक्शन करते हैं। चलिए इसे एसी सप्लाई देते हैं। ये देखिए, हमारे यूएसबी किट में लाइट आ गया है। चलिए बॉक्स जोड़ के देखते हैं इसमें से साउंड आ रहा है या नहीं। ये देखिए, हमने बॉक्स को जोड़ दिया है। चलिए वॉल्यूम देते हैं। ये देखिए, इसमें बहुत थोड़ा सा साउंड आ रहा है। चलिए इसे पुश करके देखते हैं। चलिए दूसरा पेज को जोड़ के देखते हैं इसमें साउंड आ रहा है या नहीं। ये देखिए, इसमें भी हमारा बहुत थोड़ा सा साउंड आ रहा है। ये देखिए, अभी हमारा एफएम मोड में है। तो चलिए इसे खोलते हैं और देखते हैं क्या कारण है, किसके चलते बहुत थोड़ा सा साउंड आ रहा है इसमें से। तो सबसे पहले इसके एसी करंट हटा देते हैं। चलिए इसे खोलते हैं। इसमें हमारा ज़्यादा स्क्रू लगा हुआ नहीं है। तो चलिए इसे पहले खोलते हैं। उसके बाद चेक करेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है, किसके चलते इसमें से हमारा साउंड नहीं आ रहा है। ये देखिए, इस जगह पर हमारा 2 आईसी लगा हुआ है 4440 का। और यहाँ पर हमारा एक आईसी है 7805 का, जिसमें से हमारा 5 वोल्ट निकलता है हमारे यूएसबी किट के लिए। और ये हमारा 012 का ट्रांसफार्मर है। और ये देखिए, इस जगह पर हमारा एक कैपेसिटर लगा हुआ है। ये देखिए, ये हमारा 25 वोल्ट का कैपेसिटर है। तो चलिए इसे चेक करते हैं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है, किसके चलते इसमें से हमारा साउंड नहीं आ रहा है। तो ये देखिए, सबसे पहले ये देखिए, इसका वायर से भी कनेक्शन किया हुआ है। इसमें हमारा वायर कोई भी टूटा हुआ नहीं है। इस तरफ भी ये देखिए। तो क्या कारण है, किसके चलते इसमें हमारा साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए इसको स्क्रू को खोलते हैं और चेक करेंगे, इसका वोल्टेज चेक करेंगे इसमें हमारा कितना वोल्ट दे रहा है। चलिए इसे इस तरह से पलट देते हैं। चलिए इस तरह इसमें कूट रख देते हैं इस जगह पर, इस तरह से, इसमें शॉर्ट ना हो। तो चलिए आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखाते हैं। तो मल्टीमीटर को हम 1000 के रेंज के सेट करेंगे, डीसी के 1000 के रेंज पर, इस जगह पर। चलिए मल्टीमीटर को इस जगह पर रख देते हैं इस तरह से, आपको आसानी देखने में आसानी होगी। चलिए इसे ऐसी सप्लाई देते हैं। ये देखिए, हमारे यूएसबी किट में लाइट आ गया है। चलिए वोल्टेज चेक करते हैं। ये वाला पॉइंट हमारा ग्राउंड का है और ये हमारा प्लाज्मा पॉइंट है। ये देखिए, इसमें हमारा 14 वोल्ट आ रहा है। चलिए आईसी में वोल्टेज पहुंच रहा है या नहीं वो भी चेक करते हैं। तो आईसी के 4 नंबर पिन पर वोल्टेज पहुंचेगा इस जगह पर।
ये देखिए इसमें हमारा वोल्टेज पहुंच रहा है। चलिए दूसरा आईसी में देखते हैं। ये देखिए दोनों आईसी में हमारा वोल्टेज पहुंच रहा है, फिर भी इसमें से हमारा साउंड नहीं आ रहा है। तो इससे हम कैसे ठीक कर सकते हैं, तो चलिए आपको इसे रिपेयर करके दिखाते हैं। इसमें ये देखिए इस तरफ भी हमारा कोई भी कनेक्शन टूटा हुआ नहीं है। ये देखिए फिर भी इसमें से हमारा साउंड नहीं आ रहा है और आईसी भी हमारा हीट नहीं हो रहा है। तो चलिए बॉक्स को जोड़ते हैं। इस जगह पर और इस तरह से टच करके देखते हैं। इसमें से अगर साउंड नहीं आएगा हमारा आईसी से, हमेशा हमारा आईसी ख़राब है। तो चलिए आपको टच करके दिखाते हैं। ये देखिए ये वाला पॉइंट है इस जगह पर। ये देखिए इस जगह पर भी नहीं आ रहा है और इस जगह पर भी। चलिए वॉल्यूम में देखते हैं। ये देखिए इस जगह पर भी नहीं आ रहा है और आईसी में ये देखिए इसमें भी नहीं आ रहा है। चलिए इस तरफ पेज को जोड़ के देखते हैं दूसरा मतलब दूसरे आईसी से साउंड आ रहा है या नहीं। चलिए टच करके देखते हैं। ये देखिए इस जगह पर टच करने पर हमारा साउंड आ रहा है। ये देखिए इस जगह पर भी और इस जगह पर भी। ये देखिए इस जगह पर भी आ रहा है। ये देखिए मतलब कि ये वाला आईसी हमारा सही है और ये वाला आईसी हमारा ख़राब है। इसमें बहुत थोड़ा सा साउंड आ रहा है। फिर भी वॉल्यूम देने के बाद भी इसमें से हमारा साउंड नहीं आ रहा है। ये देखिए तो ये वाला पॉइंट है इसका। ये देखिए इस जगह पर आ रहा है थोड़ा सा और इस जगह पर भी। थोड़ा थोड़ा सा आ रहा है। ये वाला इसका मेन आईसी का है। तो यहाँ पर हमारा थोड़ा सा साउंड आ रहा है, मतलब इसको देखना पड़ेगा ये वाला पॉइंट को। तो सबसे पहले इसका एसी करंट हटा देते हैं। ये देखिए ये वाला हमारा वायर टूटा हुआ है। ये देखिए इसके चलते इसमें से हमारा एक आईसी से साउंड नहीं आ रहा है। ये वाला पॉइंट हमारा कहाँ पर है, ये देखिए इस स्विच में लगा हुआ था इस जगह पर। तो चलिए इस जगह पर सोल्डिंग करते हैं और देखते हैं इसमें से साउंड आ रहा है या नहीं। तो चलिए इसे सोल्डिंग करते हैं। चलिए सोल्डिंग करते हैं। ये देखिए हमारा सोल्डिंग हो गया है। चलिए इसे इस तरह से रखते हैं और चेक करते हैं। मल्टीमीटर को हटा देते हैं इस जगह से। चलिए इसे ऐसी सप्लाई देके देखते हैं अभी साउंड आ रहा है या नहीं। ये देखिए अभी हमारे इसमें से साउंड आ रहा है। तो चलिए इसमें आपको एसडी कार्ड को लगा के दिखाते हैं।
ये देखिए हमारा गाना प्ले हो गया है। ये हमारा प्लेन किट है, ये हमारा ब्लूटूथ किट नहीं है। ये देखिए इसका साउंड। ये देखिए इसमें से बहुत अच्छा साउंड आ रहा है, मतलब कि इसका एक ही आईसी ख़राब है और इसमें एक वायर टूट गया था, इसके चलते इसमें से हमारा दूसरा आईसी से साउंड नहीं आ रहा था। तो इसका आईसी को हम चेंज कर देते हैं और उसके बाद इसे सेट कर देंगे। तो चलिए इसे हम पहले चेंज कर लेते हैं आईसी को। ये देखिए इस जगह पर हमने दूसरा आईसी को सेट कर लिया है। ये देखिए इसका पुराना आईसी, ये देखिए आईसी का नंबर 4440। तो चलिए इसे सेट करते हैं, उसके बाद हम आपको बजा के दिखाएंगे। तो पहले इसे सेट कर लेते हैं। ये देखिए इसे हमने स्क्रू लगा लिया है, ये देखिए। तो चलिए आपको इसे बजा के दिखाते हैं। सबसे पहले वॉल्यूम को घटा देते हैं। चलिए इसे ऐसी सप्लाई देते हैं। ये देखिए हमारे यूएसबी किट में लाइट आ गया है। चलिए वॉल्यूम देते हैं। ये देखिए इसमें से साउंड आ रहा है। चलिए दूसरा आईसी का फेज को जोड़ते हैं। पहले वॉल्यूम को घटा लेते हैं। थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। ये देखिए इसमें से भी हमारा साउंड आ रहा है। ये देखिए अभी हमारा दोनों आईसी से साउंड आ रहा है। इसका एक आईसी ख़राब था और एक आईसी का मतलब वायर टूट गया था, इसके चलते इसमें से साउंड नहीं आ रहा था। आप इस तरह का प्रॉब्लम को बहुत आसान तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो चलिए इसे अब इस सप्लाई को ऑफ कर देते हैं।